व्हाट्सअप गाइस, कैसे आप सब देख रहे हैं बालीस पीसी गाइड और मैं आपको होस्ट आतिक बाली। और जो आज का हमारा टॉपिक है गाइस, वो हम बना रहे हैं 28,000 रुपीज़ का। यस गाइस, 28,000 रुपीज़ का हम एक PS4 Xbox One किलर पीसी बना रहे हैं वे न्यू Ryzen 3400G। सो गाइस, चलिए बिल्ड को शुरू करते हैं। सो गाइस, इस बिल्ड में हम यूज़ कर रहे हैं Ryzen का 5 राइजन जो नई सीरीज़ है, थर्ड जनरेशन Ryzen 5 3400G विद RX Vega 11 ग्राफिक्स। और इस CPU की गाइस खासियत है वो है गाइस, इसमें 4 कोर 8 थ्रेड और 11 कोर्स GPU के अनलॉक मिलता है गाइस। ये प्रोसेसर 12 नैनोमीटर का है ये। और गाइस बस इसमें इतना ही है। सो गाइस, इसको जैसे कि आप सब जानते हैं, इसको मिनिमम चलाने के लिए हमको एक A320 मदरबोर्ड चाहिए। तो गाइस, हमने उसमें चूज़ करा है MSI का A320M Pro VDS V2। सो गाइस, इसकी स्पेसिफिकेशंस है, ये डुअल मेमोरी चैनल सपोर्ट करता है DDR4 के। इसमें AM4 सॉकेट चलता है, 4 SATA हैं इसमें, 2 PCIe Gen 2 हैं, 1 PCIe जो है Gen 3 का है। सो गाइस, ये जो मदरबोर्ड है ये 2 USB 3.1 फ्रंट में सपोर्ट कर सकता है। जो आपका कैबिनेट में गाइस फ्रंट में 3.1 होते हैं, वो गाइस ये 2 सपोर्ट कर सकता है। और जो गाइस रियर पे इसको जो जो मदरबोर्ड के साथ रियर पे गिवन है, वो 4 USB 3.1 गिवन है गाइस, जो काफ़ी अच्छी बात है। आज के टाइम में हमें USB 3.1 ही चाहिए, क्योंकि गाइस जितने भी पेन ड्राइव्स आ रहे हैं, जितने भी एक्सटर्नल हार्ड डिस्क आ रहे हैं, सारे USB 3.1 पे काम कर रहे हैं। और गाइस, इसमें 2 USB 2.0 है बैक पे, जो आपके कीबोर्ड और माउस को चलाने में हेल्प कर देंगे। और गाइस, ये सपोर्ट कर सकता है 4 फ्रंट में गाइस, ऑडियो वगैरह सब, जो ऑडियो जैक्स वगैरह आते हैं गाइस, वो सारे कंप्लीट हैं इसमें। इसमें लैन मिलता है आपको साथ में। और जो इसके पोर्ट्स है, उसमें आपको एक HDMI नहीं मिलता, इसमें आपको DVI मिलता है इसमें, और आपको आपका VGA मिलता है। और गाइस, ये प्रोसेसर जो है वो DirectX 12 पे चलता है। सो गाइस, ये मदरबोर्ड भी इसको DirectX 12 पे चलवा देगा। सो गाइस, अब हम रैम पे बात करते हैं। गाइस, इस बार रैम पे हमारे पास बहुत ऑप्शन है। सो गाइस, मैं आपको रैम के ऑप्शंस बता देता हूँ। गाइस, जब भी हम रैम लगवाना चाहते हैं, तो गाइस हम तो या तो 8 GB लगवाते हैं, या तो 4 GB, या तो 16 GB। सो गाइस, मैं रिकमेंड करता हूँ कि जो जितने भी दोनों चैनल्स हैं, आप उन्हें कम्प्लीटली फिल करें, जिससे कि कोई भी चैनल एम्प्टी ना रहे। सो गाइस, मिनिमम टू मिनिमम आपके मदरबोर्ड में 2 चैनल्स हमेशा फिल रहने चाहिए, एक से कभी भी मज़ा नहीं आता, क्योंकि वो पूरी कंजम्पशन नहीं कर पाता गाइस। सो गाइस, मैं आपको बता देता हूँ, हमने चूज़ करें या तो 4 GB की 2 स्टिक। सो गाइस, इसमें हमें इस पे भी हम पे 3 ऑप्शंस है गाइस। जैसे कि आप सब जानते हैं कि ये जो हमारा मदरबोर्ड है, मैक्स टू मैक्स नहीं, जो हमारा प्रोसेसर है वो गाइस, उसको मैक्सिमम 2900 मेगाहर्ट्ज पे चल सकता है। जो रैम की स्टिक्स होती है, उससे ज़्यादा गाइस वो बॉटल नेकिंग करेगा। सो गाइस, इसलिए हमारे पे काफ़ी सारे ऑप्शंस हैं। मैं आपको बता देता हूँ गाइस। एक तो आप पे क्रूशियल का। सो गाइस, जो आप पे क्रूशियल का है, वो 4 GB का जो है वो 1399 की पड़ती है एक स्टिक। सो गाइस, आपको 2 पड़ेंगी 2798 की। और गाइस, दूसरा ऑप्शन आता है हमारे पास कॉर्सेल की LPX, और जो है 4 GB की एक स्टिक, जो है 2380 की, मतलब 2380 की। और गाइस, 2 आपको पड़ती है 4760, मतलब 4760 की। सो गाइस, इन दोनों का डिफरेंस अगर हम देखें, तो हम दोनों में से माइनस करते हैं 4760 माइनस 2798। सो गाइस, हमें पड़ती है, हमें जो डिफरेंस आ रहा है वो आ रहा है हमें अप्रॉक्सीमेटली 2000 रुपीज़ का, जो आ रहा है 1962 रुपीज़। सो गाइस, ज़्यादा अगर आपको फैंसी चीज़ें चाहिए और आपको ज़्यादा ज़्यादा सर्विस लाइफ टाइम चाहिए, तो गाइस आप कॉर्सर के जा सकते हैं। गाइस, क्रूशियल्स की रैम भी अच्छी होती हैं, बिना बॉडी के होती हैं, बस उनमें यही डिफरेंस होता है। और गाइस, ये जैसे कि बजट बिल्ड है, तो हम इसमें ज़्यादा अपना टेम्पर्ड वाला केस चूज़ नहीं कर रहे, बेसिक एंटेक का केस चूज़ कर रहे हैं। सो गाइस, मैं रिकमेंड नहीं करता, कौन आपका पीसी खोल के देखेगा कि उसमें क्या पंखे लगे हैं, लाइटें कौन सी लगी हैं। सो गाइस, अगर आप बेसिक भी यूज़ करते हैं, तो गाइस वो भी सही रहता है। और गाइस, मैं रिकमेंड करता हूँ, या तो आप 4 GB की 2 लगवा लें, ठीक है, ये 8 GB बना देगा। और अगर आपको 16 GB पे जाना है,
सो गाइस 16 GB का भी बता देता हूँ मैं। सो गाइस जैसा जो क्रूशियल का हमें रेट पड़ता है 8 GB का एक स्टिक का जो है। सो गाइस वो पड़ता है 2400 और 18 रुपीज़। और गाइस अगर हम दो लेने जाते तो 4000 हमें 4836 की पड़ती है। और गाइस अगर यहीं आप किट लेंगे इसकी 8 GB × 2 की, वो गाइस 8000 रुपये की पड़ती है। ये पता नहीं क्या आ रहा है, पर उनका कमाने का जरिया भी वही है। और गाइस कॉर्सेर में अगर आप जाते हैं तो एक LPX की जो पड़ती है वो 3198 की पड़ती है, और दो लेते हैं तो गाइस 6396 की पड़ती है। गाइस मैं ज़्यादा इसमें फैंसी स्टफ बता नहीं रहा हूँ, जैसे ए डाटा वगैरह। सो गाइस जो मेरे को सही लगती है कंपनीज का, ये मेरी पर्सनल प्रेफरेंस है। आप फ्रीक्वेंसी के हिसाब से कोई भी अपनी रैम लगवा सकते हैं। पर गाइस जो मेरा ये बजट बिल्ड है, ये हमको पूरा का पूरा अभी एंड में प्राइस बताते हैं, पूरे कंपोनेंट्स की बात कर लेते हैं पहले। और गाइस इसके बाद हमने रैम का आपको बता दिया, हमने आपको मदरबोर्ड बता दिया। अब हम आपके पास गाइस आप पे दो ऑप्शंस हैं। या तो आप अमेजोन से चिपट्रॉनिक्स का X3310B मिड टावर गेमिंग केस मंगवा लीजिए, या तो आप MD कंप्यूटर से एंटेक का ही मिड टावर मंगवा लीजिए। सो गाइस जो चिपट्रॉनिक्स का पड़ता है वो पड़ता है आपको, चिपट्रॉनिक्स का इस फ्रैंकली स्पीकिंग मैंने आज तक कभी कंपनी नहीं सुनी। एंटेक पावर सप्लाईज भी बनाता है, तो गाइस उसके बारे में मेरे को पता है। सो गाइस जो चिपट्रॉनिक्स का प्राइस है विद टेम्पर्ड वाला जो है वो है 1995 रुपीज़। और गाइस जो एंटेक का है बेसिक गेमिंग कैबिनेट मिड टावर, इसका प्राइस है गाइस 2250, मतलब 2250, 250 का प्राइस है गाइज इसका। गाइज अब आते हैं मेन बात, बेंचमार्क्स आपको लास्ट में दिखाए जाएंगे। सो गाइज अब हम बात करते हैं गाइज सारा खेल पैसे का होता है। अब आप देखिए अमेजोन कैसे घपला करता है। घपला तो नहीं करता गाइज, हर कोई कमाने के लिए बैठा है और उस पर भी सेलर्स ही बेचते हैं। सो गाइज मैं आपको दोनों के डिफरेंस दिखा रहा हूँ, अमेजोन का भी, MD कंप्यूटर्स का भी। सो गाइज इसको ध्यान से सुनिएगा और बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। और गाइस जो Ryzen 5 3400G का है, कार्ड्स में आ जाएगा। कार्ड्स में आप जाके उसके बारे में पूरा पढ़ सकते हैं, उसके बारे में सारी चीज़ें एक्सप्लेन्ड है और विद इसके बेंचमार्क्स। सो पहले हम इस बिल्ड के भी बेंचमार्क्स देंगे और उसके बेंचमार्क्स वहाँ पर गिवन है, आप वहाँ पे देख सकते हैं। सो गाइस अब बात कर लेते हैं प्राइस की। Ryzen 5 3400G विद RX Vega 11 ग्राफिक्स हमको अमेजोन पे 14,474 रुपीज़ का पड़ता है। गाइस चिपट्रॉनिक्स का केस हमें 1995 रुपीज़ का पड़ता है। गाइस जो हमारा मदरबोर्ड है वो हमें 3670 का पड़ता है। अगर हम 4 GB की दो स्टिक्स लगवाते हैं तो हमें 2798 की पड़ती है, और अगर 8 GB की एक लगवाते हैं तो हमें 2418 की पड़ती है। गाइस 8 GB की अगर हम दो स्टिक मतलब 16 GB लगवाते तो हमें वो हमें पड़ती है 4836 रुपीज़ की। गाइस बस ये हम रैम के बारे में बता देते हैं। PSU में हम यूज़ करते हैं 80+ ब्रॉन्ज सर्टिफाइड कॉर्सेर VS550, इसका प्राइस है ₹3697 और गाइस इसमें हम यूज़ कर रहे हैं अपने साथ अमेज़ॉन की, गाइस बात कर रहा हूँ मैं, अगर आप अमेज़ॉन से चीज़ें ले रहे हैं। और गाइस हम साथ में हम यूज़ कर रहे हैं इसके 1 TB की WD ब्लू 7200 RPM पे चलने वाली 3050 रुपये प्राइस है। गाइस अब आते हैं मेन बात पे, इन सब को ऐड करेंगे। सो गाइस हमको पड़ता 34,000 समथिंग का विद 8 GB 24, मतलब ये जो मैंने आपको बताई 2400 मेगाहर्ट्ज वाली रैम के साथ। और गाइस ये सारे डेटेड है 15 जुलाई को, आज के दिन ही वीडियो डलेगी, आज के दिन फ्रेश प्राइसेस हैं गाइस, देख के बता रहा हूँ। सो गाइस अब हम बात कर लेते हैं MD कंप्यूटर्स की। MD कंप्यूटर्स, पहले तो गाइस मैं आपको MD कंप्यूटर्स वालों को एक थम्स अप देना चाहता हूँ। गाइस काफ़ी अच्छा काम कर रहे हैं आप सब, और ये जो आप जो जितने भी बीच के बायर्स हैं जो बिना मतलब के कंप्यूटर के नाम पे गाइस पैसे खाते हैं, उनको आप बचाने के लिए अच्छा काम कर रहे हैं। अमेजोन भी अपने एफर्ट्स दिखा रहा है थोड़े कंप्यूटिंग लाइन में। सो अमेजोन इंडिया, सो गाइस जो प्रोसेसर का सेम प्रोसेसर Ryzen 5 3400G का प्राइस MD कंप्यूटर्स पे है 12,968 रुपीज़। गाइस सीधा 2000 का डिफरेंस है गाइस, सीधा 2000 रुपये का। गाइस 8 GB रैम जो है वही गाइस
₹3050 की पड़ रही है यहाँ पे 8 GB की 3000 MHz की। और गाइस हमें जो आपकी 8 GB की सिंगल स्टिक 2400 MHz वाली जो क्रूशियल की है वहाँ पे वो है 2500 की। गाइस देखिए उनको भी कुछ ना कुछ पैसे तो कमाने ही, तो गाइस प्राइस वेरिएबल रहते हैं पर ये फिर भी अमेजोन से काफ़ी सही है। गाइस जो आपका जो मदरबोर्ड का प्राइस है यहाँ पे वो है ₹3500। और गाइस जो PSU का प्राइस है वो है गाइस ₹3300। जो गाइस HHD मतलब हार्ड डिस्क ड्राइव WD ब्लू 1 TB का प्राइस है वो है ₹2899, दैट इज ₹2900। और एंटेक का जो टावर का प्राइस है यहाँ पे वो है ₹2250। अब गाइस मैंने आपको बताया कि जो MD कंप्यूटर्स का प्राइस अभी मैंने नहीं बताया, पहले मैंने आपको अमेजोन का बता चुका हूँ। सो गाइस अमेजोन का जो प्राइस है वो पड़ता है आपको ₹36,736 का। और गाइस अब बात करते हैं MD कंप्यूटर्स की। MD कंप्यूटर्स जो गाइस प्राइस दे रहा है वो है आपका 28,017, 28,100 रुपये भी नहीं जा रहे गाइस, 28,020 रुपये मान लीजिए, ठीक है। और अगर हम इसको माइनस करते हैं आपके अमेजोन वाले प्राइस से, सो गाइस सीधा मैं आपको प्राइस डिफरेंस बता देता हूँ। गाइस सीधा सीधा 8,200 रुपये का डिफरेंस आ रहा है गाइस, बहुत ज़्यादा डिफरेंस है ये 8,200 रुपये का गाइस सीधा। और गाइस मैंने कोई भी पार्ट स्किप नहीं करा है, सारे सेम टू सेम पार्ट्स हैं, सेम कैटेगरीज हैं, सेम टू सेम गाइस, सेम चीज़ें हैं, सेम सीरियल नंबर गाइस, सेम परफॉर्मेंस। प्राइस का अंतर 8,000 रुपये, क्योंकि इनका जो PSU का प्राइस है का ज़्यादा है, आपका प्रोसेसर का प्राइस है 2,000 रुपये ज़्यादा है, आपका मदरबोर्ड का प्राइस है सीधा सीधा 300 रुपये ज़्यादा है, और गाइस रैम का प्राइस तो सेम ही है। सो गाइस इतना डिफरेंस आ रहा है 8,000 रुपये का, मैंने आपको बता दिया है। आपकी मर्जी, आप अमेजोन से मंगवाएं MD कंप्यूटर से। सो गाइस मैंने आपको ये बता दिया है। और अब अगर आपका बजट 30,000 रुपये, आपको 28,000 रुपये खर्च करें, अब आपका मन है, सो आप WD की 120 GB की SSD लगवा लें, आजकल तो मस्ट है। जब मैं अमेजोन का प्राइस देखा गाइस तब मैंने सोचा था SSD लगाने का। सो गाइस 6,000 रुपये ऊपर भी जाते 30,000 वाले बिल्ड में। सो गाइस कोई नहीं, ऊपर नीचे चलता है, पर गाइस इसमें तो सीधा ही नीचे चले गए 2,000 रुपये। सो अब मैं आपको कह सकता हूँ छाती ठोक के कि एक 128 GB की SSD लगवाएं WD की, या जिस मर्जी की आपको लगवानी है MD कंप्यूटर से बाय कर सकते हैं, काफ़ी अच्छे रेट्स पे दे रहे हैं। एंड गाइस ये कोई मेरे को प्रमोशन नहीं करा MD कंप्यूटर्स ने कि उनके बारे में बताएं, गाइस ये मेरा अपना पर्सनल रिव्यू है, और गाइस काफ़ी अच्छे प्राइजेस पे बेच रहे हैं। अब आती इसकी बेंचमार्क्स की बारी। गाइस अभी मैं आपको थोड़ी देर में इसके बेंचमार्क्स बताता हूँ। सबसे पहले तो मैं गाइस फिर से आप सबको सैल्यूट करता हूँ जितने भी आपने मेरी वीडियोस पे व्यूज़ दिए हैं। गाइस कुछ लोगों ने मेरी पिछली वीडियो पे कमेंट करा था कि ये टेक एफनी से हमने बेंचमार्क्स लिए हैं। गाइस डेफिनेटली हमने उनसे कांटेक्ट करा, उन्होंने अपने बेंचमार्क शेयर करे हमसे। और गाइस नीचे आप डिस्क्रिप्शन में पढ़ेंगे, पढ़ने लिखने वाले लोगों जरा नीचे पढ़ के देख लेना, उसमें उनका डिस्क्रिप्शन में मेंशन है। गाइस ये है आपका PS4, Xbox One, आप PS5 क्या लीजिए गाइस, PS5 को भी ये मात दे सकता है, मैं बोल सकता हूँ। जितने भी AAA टाइटल्स सारे चला के देगा गाइस, 40 फ्रेम्स, 50 फ्रेम्स, 60 फ्रेम्स। सो गाइस जितने हैवी गेम्स हो गए मैक्स टू मैक्स 35 फ्रेम्स तो देगा ही गाइस, इतना तो PS4 भी दे देता है। तो गाइस ये भी दे देगा। PC चलाने का मज़ा ही अलग है गाइस, इसको चलाएं और अपने कमेंट्स मुझे बताएं। मैं अभी आपको बेंचमार्क्स दिखा दे रहा हूँ इसके, आप इसके बेंचमार्क्स एंजॉय करें। और गाइस मेन बात, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब, कमेंट, कोई गलती हुई है हमसे आप हमें बताएं, हम उसे अगली बार ठीक करने की कोशिश करेंगे। मेरा ऑनेस्ट रिव्यू ऑन Ryzen 5 3400G लगवाएं तो भाई साहब 4 साल की छुट्टी हो जाएगी। पैसे बचाते रहो, एक बढ़िया RTX 2060 लगवाओ, रे ट्रेसिंग वाला। और गाइस उस पर भी अब अगली वीडियो उसी पे गाइस, RTX 2060 सुपर, RTX 2060 और RX 5700 के बारे में। गाइस ना भी अच्छा आर्किटेक्चर है, चलिए अगली वीडियो में बात करते हैं, इसमें तो काफ़ी लंबा हो जाएगा। सो गाइस चलिए बेंचमार्क्स देखते हैं।